देखो व्हाट्सएप में बहुत सारे लोगों को कुछ प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है, जैसे कि यहाँ पर बात करने वाला हूँ नोटिफिकेशन की। अगर आपको कोई मैसेज करता है तो यहाँ पर आपका नोटिफिकेशन आने के बावजूद भी आपको सुनाई नहीं देता। अगर आपका मोबाइल लॉक भी है तब भी अगर आपको व्हाट्सएप में मैसेज करता है ना तो आपको पता ही नहीं चलता है, क्योंकि वहाँ पर आपका टोन सुनाई नहीं देता। और अगर आप किसी से चैट कर रहे हो उस जगह पर भी आपको सुनाई नहीं देता है। तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ 3 ऐसे तरीके जिससे आप अपने मोबाइल के व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन टोन को ऑन कर सकते हो। वो कैसे करना है, देखो 3 नंबर काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2 अगर काम ना करे लेकिन 3 वाला आपको जरूर काम करेगा, तो लास्ट तक आपको जरूर देखना है। तो बात करते हैं पहले नंबर तरीके की। देखो आपको यहाँ पर करना क्या है, सिंपली आपका जो व्हाट्सएप होता है ना उसे यहाँ पर इस तरीके से थोड़ा सा होल्ड करना। तो यहाँ पर देखो आपको आई का ऑप्शन मिलता है ना, इसमें क्लिक करना। अब यहाँ पर देखो ये ऐप इन्फॉर्मेशन में आ जाता है जो आपका व्हाट्सएप का ऐप इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद नीचे देखो यहाँ पर आपको मिलता है क्लियर डेटा, इसमें क्लिक करना। आप देखो ऊपर आपको क्लियर अर्न डेटा मिलता है, इसे नहीं करना, इससे आपका लॉग आउट हो जाएगा। आपको नीचे देख पा रहे हो ना क्लियर कैच, इसमें यहाँ पर सिंपली करोगे तो यहाँ पर आपका कुछ भी जंक फाइल वगैरह होगा, अगर आपका कोई टोन रोक रहा है तो वो क्लियर कर देने से यहाँ पर जो आपका कैच फाइल है वो क्लियर हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट हमने कर लिया। अब देखो सेकंड आपको क्या करना है, तो अब देखो यहाँ पर सिंपली आपको फाइंड करना है अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को। देखो यहाँ पर जैसे मैंने प्ले स्टोर को ओपन कर लिया एंड यहाँ पर देखो आपको सिंपली व्हाट्सएप को यहाँ पर सर्च करके देखना है। कई बार ऐसा भी होता है व्हाट्सएप पुराना हो जाने की वजह से, कुछ ऐसे सेटिंग छेड़छाड़ करने की वजह से कुछ गड़बड़ हो जाता है। ठीक है, और जो व्हाट्सएप को अपडेट करोगे ना तो वो यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर देखो अपडेट मांग रहा है तो मैंने यहाँ पर अपडेट दे दिया एंड देखो ये अपडेट हो कुछ ही सेकंड में ही हो जाएगा एंड उसके बाद यहाँ पर सिंपली ओपन करना। अब बात करते हैं यहाँ पर थर्ड नंबर, आपको व्हाट्सएप में क्या सेटिंग करना होगा। तो देखो यहाँ पर हमने व्हाट्सएप को अपडेट कर लिया। अब देखो यहाँ पर थर्ड सेटिंग यहाँ पर आपको करना है, 3 डॉट में यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर सेटिंग में आपको चले जाना है। राइट, एंड देखो यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलता है नोटिफिकेशन का। राइट, एंड यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करोगे तो यहाँ क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कन्वर्सेशन टोन का जो ऑप्शन मिलता है ना, अगर ये ऑफ होगा तो यहाँ पर आपको डेफिनेटली मैसेज का टोन सुनाई नहीं देगा। तो इसे फटाफट ऑन कर लेना, कई बार इसका ऑफ हो जाने की वजह से नहीं सुनाई देता है, तो इसे यहाँ पर आपको ऑन कर लेना है। कन्वर्सेशन टोन आप चेक कर लो यहाँ पर। उसके बाद देखो यहाँ पर नीचे जो सेटिंग आप यहाँ पर देख पा रहे हो ना, ये सारे सेटिंग को आप वीडियो पॉज करके देख लेना एंड इन सारे सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। उसके बाद आपका डेफिनेटली ये प्रॉब्लम का मैसेज टोन ना सुनाई देने का तो ये बिल्कुल सॉल्व हो जाने वाला है। और देखो व्हाट्सएप पर भी कमाल के 3 ऐसे फीचर आया हुआ है ना जो आपको देखकर काफी ज्यादा मजा आने वाला है। तो अगर आपने नहीं देखा तो इस वाले वीडियो को क्लिक करके देख सकते हो एंड मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। देखो इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखते रहने के लिए आपको करना होगा बस चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियोस आपको मिलता रहेगा। तो सोच क्या रहे हो, चैनल को अभी जाओ सब्सक्राइब करो एंड मैं मिलता हूँ ना नेक्स्ट वीडियो में।